जिन भी लड़के लड़कियों के बॉडी पे बहुत सारे बाल हैं उनके लिए पाउडर वरदान साबित हो सकता है। मतलब इसे बालों पे लगाया और बाल गायब। क्यों ना हम भी एक बार से ट्राई करते हैं। तो हमने भी मंगा लिया है हेयर रिमूवल वैक्स पाउडर। चलिए एक बार मैं इसे आपको ट्राई करके दिखा देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरी टांगों पे काफी सारे बाल हैं। इसे यूज करने का तरीका है, आपको इसे लेना है, पानी में मिलाना है थोड़ी देर, और मिलाने के बाद में आपको इसे टांगों पे लगाना शुरू कर देना है। लगाने के बाद में आपको सिर्फ 5 मिनट का वेट करना है और इसे सूखने देना है। सूखने देने के बाद में आपको कोई भी गीला कॉटन का कपड़ा लेना है या फिर टिश्यू पेपर लेना है, साफ करना शुरू कर देना है। दोस्तों मुझे बिल्कुल भी यकीन नहीं हो रहा है, इसने तो मेरी टांगों के बाल गायब कर दिए और बहुत ज्यादा स्मूथ मेरी टांग लग रही है। अगर आपको भी चाहिए तो इसका लिंक आपको कमेंट में मिल जाएगा, फॉलो कर लो।